हेलो फ्रेंड, मैं हूँ आज चंडीगढ़ सिटी में। जैसा कि आप जानते हैं चंडीगढ़ बहुत ही ग्रीन एंड क्लीन सिटी है, तो कुछ वैसा ही नज़ारा आज आपको मेरी ट्रैवलिंग में मेरे कैमरे के द्वारा देखने को मिलेगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरे पीछे जो पीछे की रोड आपको दिख रही है, वहाँ पे कितने सारे पेड़ लगे हुए हैं। आप देख पा रहे होंगे, सिर्फ रोड और ट्री ही आपको दिख रहे होंगे। तो यहाँ पर मैं आज चंडीगढ़ के 33 सेक्टर से ट्रैवलिंग कर रहा हूँ विद बाइक। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे सिर्फ पेड़ हैं। यहाँ पे जो रोड्स हैं वो काफ़ी क्लीन हैं और यहाँ पे रश भी बहुत कम होता है। आप देख पा रहे होंगे सिर्फ यहाँ पर अभी तो सिर्फ पेड़ ही आपको दिख पा रहे हैं। तो देखते रहिए, एंजॉय करते रहिए। आज मैं दिखाऊंगा आपको चंडीगढ़ की खूबसूरती को। सबसे ख़ास बात चंडीगढ़ की ये है कि यहाँ पर मार्केटिंग और शॉपिंग का एरिया और घर या फिर कॉलोनी के एरिया दोनों ही अलग अलग होते हैं। जहाँ पर शॉपिंग का एरिया होता है वहाँ पे सिर्फ शॉपिंग आप कर सकते हैं, वो काफ़ी बड़ा एरिया होता है कि इस करीब वहाँ पर आप शॉपिंग के लिए लगभग सब कुछ शॉपिंग कर सकते हैं। और जो कॉलोनी होती हैं वो भी बिल्कुल अलग होती हैं। जहाँ पे कॉलोनी होती है वहाँ पे सिर्फ घर ही होते हैं और कुछ नहीं होता। अभी पीछे देखा, ये जो पीछे आप देख पा रहे हैं यहाँ पर वो पूरा ही शॉपिंग का एरिया था। वहाँ पे यहाँ पे बाइक्स और फोर व्हीलर्स काफ़ी ज़्यादा मात्रा में दिख रही थी, तो वो आप वहाँ पे अपनी सारी शॉपिंग कर सकते हैं। वहाँ पे कोई हाउस या घर या कॉलोनी नहीं थी। तो ये जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, ये भी एक शॉपिंग का एरिया। यहाँ पर सब शॉप्स ही हैं और हर तरह की मार्केटिंग, स्टेशनरी वर्क और जो भी डेली बेसिस पे यूज़ होता है कुछ भी आप यहाँ पे शॉपिंग कर सकते हैं। अच्छी बात ये होती है कि जब आप शॉपिंग करने के लिए निकलते हैं तो इन सब एरियो में जो आप देख पा रहे हैं वहाँ पे हर चीज़ अवेलेबल होती है। करीब 5 से 6 बैंक्स होंगे, 10 से 12 एटीएम्स होंगे, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आपकी सारी मार्केटिंग इन बस थोड़ी सी जगह में हो जाती है। उसके बाद आप घर वापस जा सकते हैं। और एक बात और, यहाँ की जो रोड्स है वो बहुत ही अच्छी हैं, क्लीन है। यहाँ पे कोई रश नहीं होता। यूपी में लखनऊ, कानपुर की तरह आप आराम से जाएंगे, बट यहाँ पे ट्रैफिक रूल आपको बहुत ही ज़्यादा फॉलो करने होते हैं। आप एक बार भी अगर ट्रैफिक रूल तोड़ते हैं तो आपको पेनल्टी देनी पड़ सकती है। इसलिए चंडीगढ़ तो जाएँ, ट्रैवलिंग करें, लेकिन ट्रैफिक रूल के साथ में। ये देख सकते हैं बिल्कुल भी रश नहीं है यहाँ पर। आपको दोनों तरफ पेड़ ही पेड़ नज़र आ रहे हैं। और आप देख सकते हैं सामने जो साइड में कुछ घर दिख रहे हैं वो कॉलोनी है। यहाँ पे मेन अच्छी बात ये है कि यहाँ पे रोड जो कॉलोनी बनी हुई हैं वहाँ उन कॉलोनियों का जो मेन हाउस का जो दरवाज़ा होता है, जो गेट होता है, वो मेन रोड पे नहीं खुलता है, वो अंदर की तरफ खुलता है। कॉलोनियाँ बनी होती हैं, मतलब कॉलोनी में जितने भी घर होते हैं वो एक पार्क की टाइप में होते हैं। तो वहाँ पर उनके सबके जो गेट्स होते हैं वो रोड्स पे ना खुल के अंदर की तरफ खुलते हैं। इसलिए रोड्स पे आपको सिर्फ दीवारें ही दिखेंगी घर की, और घर का मेन गेट नहीं दिखेगा जो कि अंदर की तरफ होता है। ओह, ये देखिए भाइयों, यहाँ पर एक ट्रैक्टर भी आपको देखने को मिल गया। ये स्वराज ट्रैक्टर है और स्वराज ट्रैक्टर चंडीगढ़ पंजाब की शान होती है। पंजाबियों की शान स्वराज ट्रैक्टर। चंडीगढ़ के ही पास के सिटी मोहाली में स्वराज ट्रैक्टर असेंबलिंग की 5 प्लांट हैं, जो कि मोहाली में ही थोड़ी थोड़ी दूर पर हैं। तो इसलिए बहुत ही ज़्यादा क्रेज़ है यहाँ पर स्वराज ट्रैक्टर का। जो भी टेक्निकल स्टूडेंट हैं, ITI, डिप्लोमा और बीटेक होल्डर, और यहाँ पर जिन्होंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग कर रखी है वो यहाँ पर जॉब के अवसर तलाश सकते हैं। बहुत अच्छी सैलरी आप उन्हें यहाँ पर मिलेगी और काफ़ी अच्छा फ्यूचर उनका रहेगा यहाँ पर स्वराज ट्रैक्टर की कंपनी में।